जय भीम सभी सम्मानित साथियों को, क्रांतिकारी जय भीम। साथियों, इस वीडियो को स्किप करने से पहले मैं आपसे कहना चाहता हूं कि यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप इस वीडियो को स्किप मत कीजिए। और हाँ, जितने भी साथी इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आप भारत देश के किसी भी राज्य के किसी भी जिले के रहने वाले हैं तो मुझे आपसे कहना है साथियों कि मुझे भारत देश के हर स्टेट के हर डिस्ट्रिक्ट के जिलाध्यक्ष व जिला के मजबूत कार्यकर्ता पदाधिकारी का नंबर चाहिए साथियों, क्योंकि मेरे पास आए दिन हर एक स्टेट से हर एक ज़िलों से फ़ोन आता रहता है कि भाई मेरे पास ऐसी समस्या हो गई, मेरे परिवार के साथ ऐसी समस्या हो गई जहां पर प्रशासन मेरी सुनवाई नहीं कर रहा है, लोग मेरी सुनवाई नहीं कर रहे हैं, लोग मेरी बातों पर फेवर नहीं दे रहे हैं। तो मेरा आप सभी से कहना है कि मुझे पूरे भारत देश के हर जिला अध्यक्षों का नंबर चाहिए, हर जिले के उन मजबूत साथियों का नंबर चाहिए जो भीम आर्मी और आज़ाद समाज पार्टी